आसान है, आसान है, आसान है, आसान है, आसान है। हेलो गाइस, और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस बुक की, जिसको संदीप माहेश्वरी ने सजेस्ट किया है, मार्केटिंग मैनेजमेंट बाय फिलिप कोटलर। और जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो बुक है, ये जो मतलब फादर जो है मार्केटिंग के, उन्होंने लिखी है, तो कमाल की बुक है और काफ़ी ज़रूरी भी है। जब मैं मुश्किलों से डरा तो मरा तो नहीं, मगर जी भी ना सका।